खांसी एक ऐसी समस्या है जो आपको काफी अनकंफर्टेबल कर देती है। आज बढ़ते पोल्यूशन, बदलती लाइफस्टाइल और खान पान की वजह से खांसी से ग्रसित होने के चांसेस बढ़ रहे हैं। कई बार खास कर आपको गले में दर्द, हेडेक, बोलने में तकलीफ, ठीक से नहीं सो पाने जैसी कई शिकायतें होने लगती हैं। और फिर हम जाकर कफ सिरप्स या एंटीबायोटिक्स खरीद लेते हैं, जिससे दवा के नशे में रहना, डिप्रेशन, नींद न आना, वॉमिटिंग, नौशिया, आंखें कमजोर होने जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो अगर आप भी खास कर परेशान हो चुके हैं और कफ सिरप्स और एंटीबायोटिक्स खाकर भी खांसी से छुटकारा नहीं पा रहे हैं, तो सीबी हर्बल्स का कफ क्योर आपके लिए रामबाण सिद्ध हो सकता है। ये मात्र 3 दिनों में ही आपको खांसी से छुटकारा दिला सकती है। ये पूरी तरह से हर्बल है और शुगर फ्री है। इसके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है, इसीलिए डायबिटीज के मरीज भी इसे यूज कर सकते हैं। अब आप भी खांसी को कहें अलविदा। कफ क्योर आप इसे सीबी हर्बल्स की वेबसाइट cbherbals.com या सीबी हर्बल्स के कस्टमर केयर नंबर से भी ऑर्डर कर सकते हैं। सीबी हर्बल्स, हार्मनी विथ नेचर।